Okay, we are with Kashmir. Of course, I understand. Of course, we are with Kashmir. Okay, please listen here. Yes. Okay. We have a freedom of speech. Everybody right to say anything what they want. Please. Okay, we continue. We are here for the cause of Kashmir. Okay. Zindabad. Pakistan. Zindabad. Pakistan. Zindabad. Pakistan. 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 We are here for Kashmiri innocent people. We are not here for India. We are not here for Pakistan. We are for Kashmiri people. So we want to take notice. United Nations Organization notice that what Kashmiri people want. What Kashmiri people want their dignity. Kashmiri people either want to go Pakistan, either want to go India, either they want independence. But let them decide their own destiny. Don't force Pakistan. Don't force India. They have no right to force somebody. Kashmiri people want freedom. We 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 are here for these our brothers and sisters who have been killed in Kashmir, who have been raped in Kashmir. We are not here for Pakistan. We are not here for India. We are here for Kashmiri innocent people. We want to show this face of Modi, who is terrorist. This is Modi. You have to listen. This is dictatorship. This is not democracy. Kashmiri people want democracy. We want freedom. We want freedom. We want freedom. We want freedom. We don't want any country. We just want freedom. We just want our rights. We want our right of speech. Assalamu alaikum. Shame on you. Shame on you all. Your brothers and sisters are bleeding in Kashmir. They are bleeding and you are fighting. We are fighting for them. We should stand. We are fighting for them. Let me speak, mister. Sir. Pakistan. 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 कुछ लोगों ने कुछ मुख्तलिफ किस्म के व्यूज़ थे जब कहीं मुजाहरा हो कभी कहीं भी प्रोटेस्ट हो इट्स ऑलवेज ट्रू दैट पीपल हैव डिफरेंट व्यूज नो वन कैन हैव सिंगल वर्टिकल व्यू सो देयरफॉर वी मस्ट लिसन ईच अदर इसके लिए उन्होंने कोशिश की कि वो अपना यानी कि यहाँ पर एजेंडा शो करें उन्होंने अपना फ्लैग भी शो किया हालांकि यहाँ कश्मीर के लिए आए आपको अपना फ्लैग शो करने की क्या जरूरत है सोसाइटी का फ्लैग करने की शो करने की क्या जरूरत है आप पाकिस्तान की बात करें कश्मीर की बात करें वहाँ पर लोगों के साथ कितना दुख और गम के यानी कि लम्हात है वो लोग घर से निकल नहीं सकते खा पी नहीं सकते वो लोग मर रहे हैं यानी लहूलुहान हो रहे हैं हम उनकी बात कर रहे हैं और हम यहाँ यानी कि अपने ही बर्तन सीधे करने के लिए आए हुए हैं मैंने देखा कि यहाँ पे कुछ पाकिस्तानी आके काफ़ी ट्रबल क्रिएट कर रहे थे डेमोन्स्ट्रेशन के अंदर और सब कुछ लोगों के साथ मैं भी ज़्यादा खड़ा हो गया और काफ़ी उनके खिलाफ गया कि अगर वो कश्मीर के लिए आए हैं उसको सपोर्ट करने के लिए तो ये आप डिस्टर्बेंस क्रिएट मत करें और यहाँ पे आके लोगों को खींच के लेके जा रहे हैं जी ये सिर्फ कश्मीर है हम पाकिस्तानी यहाँ से चलते हैं ऐसा नहीं है हम यहाँ पे इसलिए आए हैं कि हम पाकिस्तानी कश्मीरी को सपोर्ट करें जो उनके साथ जुल्म हो रहा है और उसके अलावा यहाँ पे आके बदतमीज़ी करना लोगों को गालियाँ देना और मेरा कैमरा पकड़ना और मुझे कहना कि तुम मेरी वीडियो नहीं बना सकते सॉरी ये स्वीडन है और ये पाकिस्तानी है और यहाँ पर आके ऐसी हरकतें मत करें अगर आपको इतना शौक़ है तो जाके पॉलिटिक्स ज्वाइन करें असेंबली के अंदर बैठे और वहाँ पे जाके बदतमीजी करें क्योंकि यहाँ पे बदतमीजी बर्दाश्त नहीं होगी हम नौरीन है और मैं लूंड से आई थी डेमोन्स्ट्रेशन के लिए और आई वाज प्रिपेयर्ड के यहाँ आऊँगी और आई वाज नॉट एक्सपेक्टिंग कि इनका इतना अजीब मतलब हालात होंगे जो कि हुए दे हैव नॉट इवन के उसको ख़राब करने की कोशिश की दे हैव बुलेट मी दे थॉट दैट आई एम अलोन देयर एंड मे बी आई डोंट नो माई ग्रोथ और
just like take me there from that protest, and they were just talking why you are here, and even women came to me and they were talking to me like that why you are here, it's a part of Pakistan and so on, and then I said it's my own opinion, I'm free to tell and I'm free to protest here, it's Sweden, but they were just started bullying me, but I didn't go from here and just I stayed there to endorse or say my protest there, that I really feel very bad that time. हमारा पॉइंट इस वक्त ये है कि हम इस वक्त बात करें हिस्ट्री की और आर्टिकल 370 की, बिकॉज वो इस वक्त वो इम्पॉर्टेंट है, उसको उजागर करना इम्पॉर्टेंट है. अगर हम उसको उजागर नहीं करेंगे, खाली मोदी भी करते रहेंगे, तो हम उस एजेंडे से हट जाएंगे और जो कश्मीरियों को मिलना है वो उनको नहीं मिलेगा. और हमारी जो बेसिकली जो मुझे भी एतराज़ है कि हम अभी खुद डिसाइड नहीं कर सकते, चाहे हम पाकिस्तानी हों चाहे इंडियन हों, कि हम खुद डिसाइड करें, क्योंकि मोदी भी तो यही कह रहा है कि इंडिया का पार्ट है कश्मीर. अगर हम पाकिस्तानी भी यहाँ कहना शुरू हो जाएंगे कि वो हमारा पार्ट है, फिर हम में और मोदी में फ़र्क क्या है? और अगर हम उसी फासिस्ट स्टाइल से यहाँ पे एक पीसफुल प्रोटेस्ट को ख़राब करते हैं, तो हम क्या बताना चाह रहे हैं? हम यही बताना चाह रहे हैं कि उनमें और हम में कोई फ़र्क नहीं है बेसिकली. और क्या अगर हम किसी एक ऐसे स्लोगन को स्टार्ट करते हैं जिसमें कोई भी रिलीजियस पर्सपेक्टिव है, जो कि चाहे पाकिस्तान से जुड़ा है, अगर हम उस रिलीजियस पर्सपेक्टिव को लेके आएंगे तो वो भी अंडरमाइन कर देंगे हम उस सिचुएशन को कि कश्मीर में सिर्फ मुसलमान नहीं रहते, 75% मुस्लिम्स हैं, लेकिन 25% और दूसरी कम्युनिटीज़ भी रहती हैं और दूसरे रिलीजन भी रहते हैं. तो जस्ट वांट टू से इन द एंड इट्स द कश्मीरीज़, वी डिसाइड व्हाट वी वांट, नॉट इंडिया एंड पाकिस्तान.